दोस्तों, किसी को खांसी या जुकाम हो, सर्दियों के समय में ज़्यादातर होता है, मुझे भी हुआ है। तो मैं एलोपैथिक मेडिसिन नहीं लेता हूँ, ना सिरप लेता हूँ, मैं आयुर्वेदिक मेडिसिन लेता हूँ। तो इस प्रकार आप आधा चम्मच सितोफ्लादी चूर्ण ले लीजिए। सितोफ्लादी चूर्ण आपको मार्केट में मिल जाएगा, अवेलेबल है। और आधा चम्मच शहद मिला लीजिए और इस तरह से आप सुबह, दोपहर और शाम 3 टाइम 3 दिन ले लीजिए, आपकी खांसी तुरंत चली जाएगी। और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब भी करते जाइए। दोस्तों, मेरे वीडियो पे लाइक और सब्सक्राइब बहुत कम है, तो आपका सपोर्ट मिलते रहेगा तो मैं हर मेडिसिन के बारे में बताऊंगा, हर आयुर्वेदिक चीज़ें बताऊंगा। तो